एक आईपीएस अधिकारी सुबह सुबह अपने घर से टहलने निकलता है। टहलते हुए बताया जाता है कि वह अपने कैंप ऑफिस में सुबह 6:45 पर पहुंचता है। जब वहां पर जाता है तो अपने गनमैन से, या कहा जा रहा है कि जो निजी सुरक्षा अधिकारी हैं, पीएसओ, उनसे मांगता है और कहता है कि तुम पिस्तौल दो। और उसका पिस्तौल लेकर ऑफिस से बाहर निकलता है और मात्र 5 मिनट के बाद एक गोली की आवाज सुनाई देती है। और तब पता चलता है कि उस आईपीएस अधिकारी ने खुद को खत्म कर लिया है। पूरी की पूरी कहानी डीआईजी जो कोयंबटूर के हैं, जिनका नाम विजय कुमार है, उनकी है। और सी विजय कुमार की कहानी आपको हम आगे सुनाएंगे कि उनके साथ क्या हुआ और पिछले एक सप्ताह से वे अपने दोस्तों से क्यों कह रहे थे कि हम डिप्रेशन में हैं, हमको नींद नहीं आती है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले आप इस बात को सोचिए कि अपने देश में कोई भी कहता है कि आईएएस आईपीएस बनने के बाद जिंदगी सुधर जाती है। अपनी तो सुधरती ही है, अपने आने वाले कई पुश्तों की जिंदगी सुधर जाती है। लेकिन जब कोई आईएएस और आईपीएस अपने आप को खत्म कर लेता है, तब सवाल उठता है कि आदमी चाहे कितने भी बड़े ओहदे पर चले जाए, चाहे उसके पास पैसे की कोई कमी ना हो, लेकिन फिर भी आदमी अपने साथ गलत करने को मजबूर हो जाता है। सबसे पहले कहानी कहाँ की है? तो कहानी तमिलनाडु को कोयंबटूर की है। तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं स्टालिन कहते हैं कि यह पुलिस विभाग के लिए बहुत बड़ा झटका है और बहुत बड़ी पुलिस विभाग के लिए एक प्रकार से हानि है कि एक आईपीएस अधिकारी जो मात्र 45 साल की उम्र में अपने आप को खत्म कर लेता है। कहानी की शुरुआत होती है, कहा जाता है कि सुबह सुबह जो आईपीएस है विजय कुमार, वो आईपीएस विजय कुमार अपने घर से निकलते हैं। कहते हैं कि टहलने जा रहे हैं। वो टहलने के लिए निकलते हैं और बेस कैंप वाले ऑफिस में जाते हैं। वक्त बताया जाता है कि 6:45 का वक्त हो रहा था। 6:45 पर वो आते हैं और इसके बाद अपने पीएसओ से कहते हैं कि तुम अपना पिस्तौल दो, गन दो। और उससे पिस्तौल लेते हैं और इसके बाद से वो ऑफिस से बाहर निकलते हैं। और कहा जाता है कि 6:50 पर एक गोली की आवाज सुनाई देती है और उसके बाद पता चलता है कि डीआईजी विजय कुमार ने अपने आप को खत्म कर लिया, अपने हाथ से अपनी जिंदगी को खत्म कर लिया। फिलहाल पुलिस अब आगे पूछताछ कर रही है। उनके दोस्तों से पता चला कि विजय कुमार कुछ दिन से रात को सो नहीं पाते थे। वे दोस्तों से कहते थे कि हमको बड़ा टेंशन है, हम डिप्रेशन में हैं, हमको रात को नींद नहीं आती। और अब पुलिस यही छानबीन कर रही है कि आखिरकार उनको किस बात की इतनी चिंता थी, उनको कैसा इतना डर था। और पुलिस अब एक एक करके जांच पड़ताल कर रही है। लेकिन एक आईपीएस अधिकारी जो डीआईजी के रैंक पर है, मतलब कि डीआईजी के ओहदे पर बैठा है, और उसके बावजूद भी वो अपनी जिंदगी में खुश नहीं है और वह अपने आप को मिटा लेता है। अपनी ही बंदूक से, अपने ही गनमैन से पिस्तौल लेकर अपने आप को मिटा लेता है। तो पुलिस भी एक एक करके जांच पड़ताल कर रही है कि इस ओहदे पर बैठे किसी व्यक्ति को ऐसी क्या चिंता हो गई कि उसने अपने आप को मिटाना ही सबसे आसान समझा। फिलहाल जो आईपीएस थे सी विजय कुमार, अब उनके मामले को लेकर एक एक करके जांच पड़ताल चल रही है। राज्य के मुख्यमंत्री कहता है कि इनके जाने से पुलिस विभाग को बड़ी हानि है, पुलिस विभाग का इसमें बड़ा नुकसान है। और राज्य का मुख्यमंत्री उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता है। तमाम उन शहरों के लोग याद करते हैं जहां जहां पर बतौर पुलिस अधिकारी उन्होंने नौकरी की थी, और तमाम लोग याद करते हैं। और लोगों को तो विश्वास ही नहीं होता कि विजय कुमार जैसा आईपीएस अपने आप को खत्म कर सकता है। फिलहाल आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है, आप क्या सोच रहे हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा।
कुछ और अगर जानकारी आती है तो आप तक हम पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।